आज हम एनिमल्स आइडेंटिफाई करेंगे। निशान, ये कौन सा एनिमल है? शेर। शेर। वाओ। ये कौन सा एनिमल है, हमें बताओ। हॉर्स। हॉर्स। ओके, ये कौन सा एनिमल है? ये भी कैमल है। कैमल। वाओ। ये कौन सा एनिमल है? गोट। वाओ, वेरी नाइस, आपको तो सब पता है। ये कौन सा एनिमल है? एलिफेंट। एलिफेंट। वाओ। ये कौन सा एनिमल है? ये वाला बताओ बेटा। डायनासोर। ये देखो, न्यू वन, ये कौन सा है? चीता। चीता। वाओ, आपको तो ये भी पता है। ये कौन सा एनिमल है? बुल। बुल। वाओ। ओके, अब आपको एक डिफरेंट पूछते हैं। ये कौन सा एनिमल है, इसको बताओ कौन सा है? बियर। बियर। वाओ। ये वाला? टाइगर। टाइगर। वाह, आपको तो टाइगर भी पता है। ये डिफरेंट कलर का, ये क्या है? एलिफेंट। वाह।
क्या है? donkey, डोंकी। ये क्या है? doggy, डॉगी। किसको नींद आ रही है? Donkey. डोंकी को। ओ देखो जिशान, ये क्या है? ये तो आपका फेवरेट है। ये cow, काओ। अच्छा, हमें ये नहीं पता ये कौन सा है। आप हमें बताओगे ये कौन सा है? ये जिशान बताएगा कौन सा है। ये कौन सा है? कौन सा है आप बताओ। Tiger, टाइगर। और ये कितना प्यारा सा, ये कौन है? ये giraffe, जिराफ। और ये देखो मामा के पास क्या है। ये sheep, शीप। अच्छा, एक अलग सा भी है हमारे पास, बड़ा अलग सा है। स्केरी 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 स्केरी। ये क्या है? scary snake, स्केरी स्नेक। वाह, जिशान को सारे एनिमल्स के नाम पता ये है। orange है, ऑरेंज कलर का है।